हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका दोस्त आपके सामने फिर एक प्रोडक्ट लेके आया हूँ जिसका नाम है सर्वश्री का तुलसी कप केयर सिरप, क्योंकि 100% आयुर्वेदिक प्रोडक्ट हमारा है। और इस प्रोडक्ट के फ़ायदे क्या क्या हैं, यदि आपको किसी को कोल्ड कफ हो गई हो तो आप उसमें भी इसको दे सकते हैं। ड्राई कफ है उसको भी उसमें भी देख सकते हैं, या मतलब हमारे गले में किसी तरह की एलर्जी होती है तो उसको भी हम दे सकते हैं। देने का सभी में एक ही तरीका है। एक कप बॉयल करेंगे हम वाटर को, तेज़ बॉयल करेंगे, हॉट करेंगे उसको, और कप में हमने लौट लेंगे। उसके बाद इसी में से एक ढक्कन यानी 10 ml बॉयल वाटर में हमें उसको घोलना है, डिज़ोल्व करना है, और उसको सिप कर करके हमें पीना है। और ये दिन में 3 से 4 बार हमें इसको लेना है, और देखेंगे कि आप इसका रिज़ल्ट आपको तुरंत मिलना चालू हो जाएगा। और इसी के साथ साथ आप इस सिरप को सर्वश्री के किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर से आप इसको आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। और यदि कोई डिस्ट्रीब्यूटर नहीं मिलता है तो मेरा नंबर नोट कीजिए, 9758108680। रिपीट करता हूँ, 9758108680। और मेरे इस चैनल को कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, थैंक यू।